सुनो मैं इंटरव्यू के लिए जा रहा हूँ। जी 5 मिनट रुक जाओ, मैंने चीख मार दी। चीख मारने से अपशगुन होता है। अरे हाँ रुक रहा हूँ। हो गए 5 मिनट में जा रहा हूँ। जी क्या हुआ? क्या हुआ? तेरे अंधविश्वास और 5 मिनट रुकने के चक्कर में जैसे बस स्टैंड पहुंचा और 5 मिनट पहले बचा किसी ऑटो वाले पूछा तो ऑटो वाले कहते हैं भैया 5 मिनट पहले ही ऑटो वाले घर तक हो गई। जैसे मैं ऑफिस पहुंचा तो वहां पर सुनने को मिलता है सॉरी सर आप 5 मिनट लेट हो गए। तेरे ये सब 5 मिनट के चक्कर में हुआ ये। जी आपकी घड़ी में टाइम कितना हो रहा है? क्या टाइम? 12:45। अभी मैं सोचूं आपकी घड़ी में 12:45 हो रहे हैं और क्या 12:46 हो रहे हैं। आपकी घड़ी 1 मिनट पीछे है। आपको छींक मारने के बाद 5 मिनट रुकना था और आप 1 मिनट पहले ही चले गए, इसलिए आपके साथ ये सब अपशगुन हुआ है।